أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پنڈی پوسٹ تکنے رسالے کی چودری محمد اشفاق اور پنڈی پوسٹ کی پوری ٹیم کی طرفوں السلام علیکم ناظرین ساری شروع سے کوشش رہی کہ اپنے علاقے خاص طور پر تحصیل کلور صاحبہ اس نے گدر وار جتنے بھی علاقے ہوئے انہوں میں موجود کوئی ایسے نوجوان کوئی ایسے افراد جنہوں میں کسی قسم کا ٹیلنٹ ہوا ساری یہ ڈیوٹی ہے سارا فرض ہے اصا انہوں نے ٹیلنٹ سونے سامنے آنے ہاں خاص کر کے اصا مذہبی والے نال اپنے علاقے علماء کرام موجود ہے جڑے اپنے علاقے ناطقان موجود ہے انہوں نے آواز خوبصورت آواز تک پہنچانے واسطے اصا اپنی بھرپور کوشش کر رہے ہاں اج اس حوالے نال سارے نال موجود ہے تحصیل کلر صاحب والا تعلق رکھنے گراں انہوں نے چوہا خالصہ آیا اور انہوں کی ناطقوانی خود نہیں بلکہ انہوں کی ناطقوانی وراثت ہی ملی اج سارے موجود ہے چوہا خالصہ نال تعلق رکھنے لے ربیع الحسن ماشاء اللہ بڑے اچھے ناطقوان نے انہوں نے والد صاحب بھی ناطقوان نے انہوں نے ایک بھائی بھی ناطقوان نے انہوں کو اج انہوں نے تعارف ہی کرساں تو نعت کسا سیکھی تو نے استاد کنے اور انہوں نے خوبصورت آواز بھی خوبصورت کلام بھی سنتا ربیع الحسن صاحب تساں کہ اساں اپنے پروگرام پنڈی پوسٹ لائف فورم وچ خوش ہوندے رہنے ہاں ربیع الحسن سب تو پہلو اساں پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن پاک نال کرساں تساں کو گزارش خوبصورت آواز تلاوت قرآن پاک سناؤ جی بسم اللہ اچھو صاحب سب تو پہلے جی جزاک اللہ خیر بہت شکریہ پنڈی پوسٹ نے پوری ٹیم نے تے بالخصوص چوئی صاحب سونا جنہیں موقع دیتا انشاءاللہ العزیز اللہ پاک نے پاک نام نال اس محفل نال اس پروگرام نال آغاز کرنے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم ما شاء الله سبحان الله ربي لسان تلاوت نالی ام دیا کلام جی بسم اللہ حاضر ہیں تیرے دربار میں ہم حاضر ہیں تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ کرم دیتی ہے صدا یہ چشم نم دیتی ہے صدا یہ چشم نم اللہ کرم اللہ کرم اور جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا ان لوگوں میں لکھ دے نام میرا محشر میں میرا رہ جائے برم محشر میں میرا رہ جائے برم اللہ کرم اللہ کرم دیتی ہے صدا یہ چشم نم دیتی ہے صدا یہ چشم نم اللہ کرم اللہ کرم حاضر ہیں تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ کرم ماشاء اللہ سبحان اللہ آپ صاحب آپ نے بڑی خوبصورت آواز میں بڑا خوبصورت کام سنایا آپ صاحب سب سے پہلے آپ یہ بتائیں کہ آپ کو ناطقوانی کا شوق کیسے آیا جی چوہا صاحب الحمدللہ جیسا کہ آپ ذکر کر رہے ہیں پہلے بھی
कि ये विरासत में ये चीज़ हमें मिली है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बाबा जी तकरीबन 30 साल से, कबल अस्ती तकरीबन 30-40 साल से सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराय कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बड़े भाई जो हैं वो भी तकरीबन 20 साल से, तकरीबन 18-20 साल से वो भी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में हाजिरी पेश कर रहे हैं। तो ये जो शौक़ है वो विरसे में मिला है। अब साहब मैं एक बात आपसे करना भूल गया, क्योंकि हम अपनी पटवारी जबान में ना इस प्रोग्राम को करते हैं और जी लहजा बिस्म मजा जी रहेगा। बिस्मिल्लाह जी साहब। तो अब साहब इस बारे में शायद दसो कि नात कौन चले उस्ताद जी बड़ा मुश्किल सवाल हो किता। असल जो साहब गल इस तरह नहीं है कि अब्बू जी को ही ना तो सुनी है या बड़े भाई, ये बिलखसूस बड़े भाई को, ज़्यादातर मैं उन्होंने उस्ताद मनना है क्योंकि मैं उन्होंने ही सीखी है, उन्होंने कलाम और उन्होंने तर्ज उन्होंने लाया चना जरा पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। चूँकि उस्तादा ने बराबरी नहीं हो सकनी, लेकिन उन्होंने कोशिश कर सकते हैं असा एक प्रैक्टिस होनी। आप साहब ये सब तो दस्या आप तो सब कुछ भारत साहब को सीखा कि सब सिर्फ उठा तक महदूद रहे हो या कोई अकेडमी भी ज्वाइन की वो नाथ की अकेडमी को चंद अड़े बहुत वगैरह तार तौर तरीके सीखनी है नहीं चो या साहब अकेडमी कोई किसी किस्म की अकेडमी नहीं ज्वाइन की, बस वो करूँ एक माहौल ही जहाँ मिलया जी कि बस वो नात वाला सिलसिला जड़ाया चला गया। जी आप साहब ये दसो नात खानी बचपन में सीखना जरूरी है या उस टाइम भी बंदा सीखी सकना था। असल चो साहब गल इस तरह नहीं है कि ये नात खानी जड़ा है इस ना तलक शौक नाला, जी पहली तो गल शौक ही शौक बंदे की किसी भी उम्र बंदे की जड़ा पैदा हो सकना। दूसरी गल है कि इस ना बिलखसूस जड़ा नात खानी सिलसिला है ना, इस ना तलक डायरेक्ट तलक जड़ा है सरकार सल्लम ने निगाह निगाह पैनी, तो वो बंदे ने जड़े ना बिगड़ी बनी जानी तो मुकद्दर सबरी जाने, तो वो अल्लाह पाक ने तरफों ही बंदा जड़ा है नात खान भी बनना तार चीज़ हो जाने। साहब माशाल्लाह तुसा गलबात भी करसा लेकिन जरा माड़ा मेन ये बिस्मिल्लाह मैं नात पाक सुनाना सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जो साहब अल्ताफ शाह काजमी साहब ना बहुत ही खूबसूरत कलाम जरा मिकी बिलखसूस बहुत ज़्यादा चंगा लगना, वो सोने की कोशिश करसा। जी हाँ रौनक ज़िंदगी आप हैं, आप हैं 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 मेरी सारी खुशी आप हैं, आप हैं मेरी सारी खुशी आप हैं, आप हैं। कौन हो गाइमा में सफ़े अंबिया, कौन हो गाइमा में सफ़े अंबिया, बोले सारे नबी आप हैं, आप हैं बोले सारे नबी आप हैं, आप हैं मेरी सारी खुशी आप हैं, आप हैं। आस मेरी सरे हशरे ओए कब्र में, आस मेरी सरे हशरे ओए कब्र में पहली और आखरी आप हैं, आप हैं पहली और आखरी आप हैं, आप हैं। मेरे दामन में जहरा की खैरात है, मेरे दाम मैं जहरा की खैर रात है, क्यों हो मुझे को कमी आप हैं,
आप हैं क्यों हो मुझे को कमी, आप हैं रौनक जिंदगी, आप हैं माशाल्लाह सुभानअल्लाह रबी हसन साहब बड़े खूबसूरत आवाज़ बड़ा खूबसूरत वहाँ पर सुनाया क्यों नात पानी करने हो जी पे बड़ी बाकायदगी नाल पढ़ने जी हो बिल्कुल। पे तो सा इस कमरे में सहायता टाइम किस तरह कटी किन्ने हो बस चोई साहब गल इस तरह दी शौक नहीं गल ही, जो फिर शौक पैदा होना बंदे के फिर ऑटोमेटिक जरा है ना टाइम ही निकलना और हर चीज़ होनी। साहब दसो नात पानी मुश्किल काम आ या आसान काम आ एक लिहाज तो बहुत मुश्किल काम आ, क्योंकि आम को गल नहीं, सरकार सल्लम ने जड़ी कायनात ने सब तो महबूब तरीन अल्लाह पाक ने महबूब तरीन हस्ती है उन्होंने जिक्र आ, ये तो बहुत मुश्किल काम आ। लेकिन यह आ कि बंदा अगर प्रैक्टिस करना चाहे, अगर बंदे ने अंदर शौक पैदा हुआ है, ये काम बहुत आसान आ, ये बंदा कर सकना। कितने नाथ माने थोड़े जी अल्हम्दुलिल्लाह शौक तो सारे रख रहे हैं, समात ना जरा शौक का, अल्हम्दुलिल्लाह पूरा खानदान ही सना सुनना भी जानने और पढ़ना कोशिश भी करने सारे, लेकिन प्रोफेशनल तौर पर जरा बकायदा पढ़ने जड़े वो अब्बू जी पढ़ने अल्हम्दुलिल्लाह ते बड़े भाई पढ़ने। तुसा की नाथ माने जिस तुम दसी चुके पहले थोड़ा बता के बालो साहब ने ज्यादा आता लेकिन सब तो ज्यादा किरदार इस बारे में तुसा अच्छा बोला। जी सब तो ज़्यादा किरदार जरा हमारे बड़े भाई है, उन्होंने नाल मैं अक्सर औकात महफिल च जाना है और मुख्तलिफ महफिल जाइए तो पढ़ना भी हाँ, सब तो ज़्यादा जरा मेन किरदार है माड़ी नाथ खानी जरा उन्होंने। साहब माशाल्लाह तो दस्या कि सब माड़े वाले साहब भी नाथ कन्ने भाई भी नाथ कन्ने बड़े अरसे तो 40-35-40 साल तो कन्ने हाँ जी भी ते तुसा कुदा कदा आपस ही त्रिया मतलब वाले साहब भाइया बेई कोई मशवरा किया इतना असा कि नाथ साहब बनया कोई कलाम लिखने की कोशिश भी करिए। जी लिखने की भी कोशिश करने, बड़े भाई थोड़ा बहुत कोशिश करने, अब्बू जी भी कोई लिखने कलाम को थोड़ा बहुत कोशिश करने, बस अल्लाह पाक ने करमा। अब साहब कोई ऐसी महफल यादगार जिसे तुसा वालो साहब नाल भाई नाल कठिया नाथ पढ़ी हुआ है जी घर एक बारी इस तरह एक गैदरिंग जिसे तै कट्ठे बैठे से सारे बंदे, तो वो फिर बब्बू जी भी बैठे थे, भाई भी कुदरती कट्ठे भी किया, तो एक शेर जरा अब्बू जी पढ़िया, फिर भाई पढ़िया, फिर मैं पढ़िया, वो बड़ा अच्छा एक माहौल बनी गया। ते घर बैठे होने जिले हाँ बाद जी में फारक टाइम सारे घर आए बैठे होने जी कदम करेला फरमाइश की कि नाथ सुनाओ हाँ करैली करने रहने फरमाइश दे रहा है, उसने दफिया जी सुनने ना शौक जड़ा है वो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे खानदान की है, समाज ना शौक रखने और सुनना जानने उसने पूरा खानदान अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये उसे कई बार इस तरह होना अक्सर औकात। तो बार दफा अपने ग्रह ने तुम्हारे कोल मुकाम भी सुन संगी दोस्त एकदम उन्होंने भी आखिया भाई आज सारे नाल बार कुछ लोग खुली जा भी जरा कोई नात कलाम सुनाओ हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह सोशल मीडिया पर रिचर रहना माशाल्लाह असा पूरा एक पंज तने ग्रुप आ चोई साहब अज मीडिया ने तो असल ना दसना, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह मौलाई हजरात सारे जो कट्ठे होने हैं तो वो किसी ना किसी जगह पर ना गैदरिंग करी ना सरकार सल्लम ना जिक्र होना पाक का ना जिक्र होना अल्हम्दुलिल्लाह। साहब तुसा इतने खूबसूरत नात सुनाने हो पे खूबसूरत कलाम सुनाने हो पे जनाब ये दिल करना कि तुम लोग बार बार कलाम ही अल्लाह सुनिए का खैर असा बख्श की एक और खूबसूरत नात सुनो जी बिस्मिल्लाह इंशाल्लाह। एक जो साहब बड़ा एक मशहूर उत्थे मैं यूनिवर्सिटी पढ़ना आया ते उत्थे एक कलाम बड़ा माड़ा हिट होया बड़ा फेमस होया वो बड़े पसंद किया गया सारे, अच्छा वो मैं किस नासा उसने जी दोषे हा ए का मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, ये हवाले मुझे रुसवा नहीं होने देते, ये हवाले मुझे रुसवा नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ मेरे हर ऐब की करते हैं वो परदा पोशी, मेरे हर ऐब की करते हैं वो परदा पोशी, मेरे जुर्मों को तमाशा नहीं होने देते, ये हवाले
मुझे रुसवा नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ। हुक्म करते हैं तो मिलते हैं, ये मकते शाकिर। हुक्म करते हैं तो मिलते हैं, ये मकते शाकिर। आप ना चाहें तो मतला नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। साहब बड़ी खूबसूरत आवाज़ में, बड़े खूबसूरत आवाज़ में आपने नाचे काम बनाया। अब साहब आप इतने अच्छे से नाचवानी कर रहे हैं, कभी किसी नत या मुकाबले में हिस्सा लिया है? जी अल्हम्दुलिल्लाह चौधरी साहब, इधर अलाइड कॉलेज में मैं पढ़ता रहा हूँ, उधर पिंडी में भी पढ़ता हूँ, तो अलाइड कॉलेज में भी एक बार मुकाबला हुआ है, तो अल्हम्दुलिल्लाह उधर से भी पोजीशन मिली है। और रिसेंटली इधर पिंडी में भी, उधर यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ, वहाँ भी मुकाबला हुआ है, तो वहाँ भी अल्हम्दुलिल्लाह पोजीशन मिली है। अब साहब ये दसो, तुसा की नाथ खानी ने शौक जी अलहमदुल्ला निका छोटे होने से ही ना, अलहमदुल्ला सा खानदान जरा बच्चा बच्चा भी होना, उसको पैदा भी होना, तो उसकी नाद ना शौक होना, सुनने ना पढ़ने ना शौक। अलहमदुल्ला जो ना छोटे होने से ही जो ना सुनने अच्छे पियाँ, अबू जी ने महफिला हुई, बड़े भाई ने महफिला हुई, तो यह शौक जो है अलहमदुल्ला पैदा हुआ छोटे होने से। अब सर तुम एक अच्छा नाथवान बनने कितना साल हुआ? अच्छा नाथ खान तो जो साहब हाले तक असा ना अपने पे गया तलबे ही नहीं समझने हैं, तो अच्छा नाथ खान लोग जी अलहमदुल्ला जो साहब गिणिया तो नहीं कदम, लगातार काफ़ी लातादात महफिला ऐसी हुई हैं जिते अलहमदुल्ला। पहली बार पहली महफिल याद जो साहब असान इतना जमा मस्जिद ही जिते मैं हूँ अलहमदुल्ला तरावियां ने फ्राइज से अंजाम देना पाया, उस मस्जिद ही सी पहली बार महफिल सी कोई सी, तो उत्थे नाथ खान पेश की। अब साहब तुसा जिसे ये याद है पहली दफा तो नात कुछ पढ़ी जी, क्या ये याद है कोई नात पहली कड़ी पढ़ी सवे जी? हूँ तो फिलहाल तो इस टाइम को नहीं याद। अच्छा नात जड़ी है सही। अब साहब बेहतरीन कलाम नातिया कलाम जी, बिस्मिल्लाह जी साहब। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हा मर के अपनी ही अदाऊं, पे अमर हो जाऊं, मर के अपनी ही अदाऊं, पे अमर हो जाऊं, मर के अपनी ही अदाऊं, पे अमर हो जाऊं, मर के अपनी ही अदाऊं, पे अमर हो उनकी दहलीज के काबिल, मैं अगर हो जाऊं, उनकी दहलीज के काबिल, मैं अगर हो जाऊं। और शेर समाज फरमाओ चो साहब के, ज़र्ब दूं खुद को जो उनसे तो लगूं लातादात, ज़र्ब दूं खुद को जो उनसे तो लगूं लातादात, वो जो मुझ में से निकल जाए सिफर हो जाऊं, वो जो मुझ में से निकल जाए सिफर हो
जाऊं उनकी दहलीज के काबिल, मैं अगर हो जाऊं मर के अपनी ही अदाओं पे अमर हो जाऊं। आपके अंदर पहले से मौजूद थे या इस मैदान में अमली तौर पर कदम रखने के बाद पैदा हुए हैं? जी जो साहब अल्हम्दुलिल्लाह जड़ा ये नात खानी ने तौर तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह पहले नहीं मौजूद से काफ़ी ज़्यादा तादाद मौजूद से तो ये अल्हम्दुलिल्लाह वक्त नाल नाल जड़ा ना ये बेहतरी आने की तो और मज़ीद भी इसने जड़ा बेहतरी होनी है। अब साहब तुसा ने ख्याल नात खानी कोई फन जी अल्हम्दुलिल्लाह चौधरी साहब नात खानी एक फन भी है तो एक इबादत भी है। अगर बंदा सही मुखलस सही सरकार सल्लम ने बारगाह अगर हाजरी पेश करना तो इबादत ने तौर पैदा होना तो फन भी है चूँकि अजकल जरा नात खानी ने मैदान सब बेहतर जानने हो कि मुख्तलिफ किस्म ने लोग जरा अपने फन का मुजाहरा करने बहुत बड़ा फन भी है। आहो जी दसो जिंदगी उम्र थोड़ी सी ज्यादा अपनी उम्र थोड़ी है लेकिन माशाल्लाह तुसा बड़ा एक जी उम्र गुजारी नात खानी बिच बड़ी अच्छी और बड़ा एक अहम मकसद है सुना इस दौरान कोई ऐसा वक्त आया कोई ऐसा लम्हा आया जिस तुम बहुत ज़्यादा तकलीफ दी हुई है महसूस किया हुआ है तुम जाने का सोची हुआ छोड़ो नात खानी या आराम कार बीच नहीं इस तरह ना बदले तक ऐसी तकलीफ पहुंची हुआ है? नहीं इस तरह ना तो कोई मौका अल्हम्दुलिल्लाह नहीं आया लेकिन यह कि जो जो करने गया जिक्र तो ज़्यादा बेहतरी आने की ज़्यादा खुशी आने की तो ज़्यादा उसने जितना बेहतरी होने की लेकिन यह जहाँ कोई मौका नहीं आया। अब साहब तुसा बड़े अच्छे लेवल पर अहम लेवल पर नात खानी कर रहे हो तो कोई दूर दराज इलाके में कसने ये सब अपने इलाके थी असल है चौधरी साहब यूनिवर्सिटी ना इशू है इस वजह तू दूर दराज इलाके चूंकि नहीं जा रहा अपने ही बस इलाके भी तो उत यूनिवर्सिटी भी कॉलेज भी बस ये नात खानी पेश कर। अब साहब ये दसो कि नात खान कोई आम अदा नहीं होना हजूर पाक ना बेशक उसने दिल की मोहब्बत होनी बेशक इसने इश्क होना हजूर पाक ना ता नात खानी करना बिल्कुल कि साढ़े माशरे की नात खान ना जड़ा मुकाम होना चाहिए कि साढ़ा माशरा आसा समेत असा नात खान को मुकाम देने पे चूंकि कदरदान मौजूद है जोश साहब जो लोग कदर जानने कदर करना जानने जैसे तुसा भी अल्हम्दुलिल्लाह आशिक रसूल हो तुसा भी नात खाना नहीं कदर जानने हो इस तरह कई बंदे में तखे ऐसे जो बहुत ज़्यादा कदर करने लोगों ने तो अल्हम्दुलिल्लाह कदरदान हाले भी इस माशरे मौजूद है तो जो लोगों ने कदर जानने और लोगों ने जरा फन आ और पढ़ने का अंदाज आ बेहतर जानने तुसाने अपने करीबी रिश्तेदार कर ले संगी दोस्त है इस जी अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़े कुरान नहीं वजह तू ही नात खानी नहीं वजह तू ही हर बंदा इज्जत करना चूंकि इमामत भी कई बार करना है मस्जिद इस वजह तू पूरा मोहल्ला भी बाहर भी जिते भी अल्हम्दुलिल्लाह जाने तो नात खानी नहीं वजह तू ही और हाफिज़े कुरान नहीं वजह तू इज्जत हुई। अब साहब तुमने वालो साहब भी बड़े अरसे काम करने पे भाई भी करने पे तुसा करने पे पर इस्लामी शरा किता भी यार असा कम तो बड़ा अच्छा करने पे कोई अपने जो हादसे मुकामी तौर पर कोई लोग अकैडमी बनाई करी है कि जिते असाने चंद शागिर्द तैयार हो बच्चे मजीद सुनाहान तैयार हो जी चौधरी साहब अकैडमी तो इस बारे नहीं सोचा लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह माड़े बाबा जी जड़े उन्होंने इस पठवार ने एरिए तकरीबन भी तो पंजी नात खान ऐसे जो शागिर्द है और बड़े लैवल पर है माशाल्लाह अजकल उन्होंने बड़ा ना आया और बड़ा सुनने सुनना कि तो अज अल्हम्दुलिल्लाह बाबा जी ने थान ना तैयार हुए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह अज बड़ा ना आया जिते जिते भी जाने उन्होंने इज्जत अफजाई होगी कि साढ़े इलाके जी एक मकसूद शाह और एक बड़ा अच्छा माशाल्लाह बहुत अच्छा कलाम लिखने में बड़ा पसंद करना है कलाम वो कलर सैदा नहीं है अच्छा तो माशाल्लाह बहुत अच्छा कलाम लिखने भी है और सैयद भी है सादात भी है एक मशहूर कलाम मशहूर जमाना पिछले चौधरी साहब खबर सुनी हो सी एक चकवाल ने एरिया ने नात खान से पढ़िया था वह ही मैं उसने एक दो शेर सो की सुनासा हा अपनी रहमत के समुंदर
मैं उतर जाने दे, बेठिकाना हूँ अजल से, मुझे घर जाने दे, अपनी रहमत के समंदर मैं उतर जाने दे। मौत पर मेरी शहीदों को भी रश्क आएगा, मौत पर मेरी शहीदों को भी रश्क आएगा, अपने कदमों प्यारे कदमों से लिपट कर मुझे मर जाने दे, बेठिकाना हूँ अजल से, मुझे घर जाने दे, अपनी रहमत के समुंदर मैं उतर जाने दे। ख्वाहिशेज़ाद बहुत साथ दिया है तेरा, ख्वाहिशेज़ाद बहुत साथ दिया है तेरा, अब जिधर मेरे मोहम्मद है उधर जाने दे, बेठिकाना हूँ अजल से, मुझे घर जाने दे, अपनी रहमत के सम। सब कुछ ये मेरी माँ की दुआओं का सिला है, दुनिया में मुझे जो भी मिला जितना मिला है, सब कुछ ये मेरी माँ की दुआओं का सिला है, सब कुछ ये मेरी माँ की दुआओं का सिला है। गुट्टी में मुझे मिदहत सरकार मिली है, गुट्टी में मुझे मिदहत सरकार मिली है, गुट्टी में मुझे मिदहत सरकार मिली है, होंठों पे तभी सैयद आलम की सना है, होंठों पे तभी सैयद आलम की सना है, सब कुछ ये मेरी माँ की दुआओं, सब कुछ मेरे माँ बाप की दुआओं का सिला है, दुनिया में मुझे जो भी मिला जितना मिला है, सब कुछ ये मेरी माँ की दुआओं का सिला है। माशाल्लाह माशाल्लाह। साहब तुसा सना खान अच्छा होने। एक सुलेमान नक्शबंदी साहब बड़े मशहूर लामा साहब है, उन्होंने एक मदरसा आया अच्छा ते उत्थे अलहमदुल्ला मैं उत्थों हिफ्ज़ किया, ते हूँ अलहमदुल्ला 4-5 साल हुए कि तरावियां भी पढ़ाना पे आता है अपनी रूटीन अब तरतीब साहब जारी है। तुसा हिफ्ज़ ना पीरियड कितना सा कितने से तकरीबन 3 साल है अरसे इस मुकम्मल किताब। इसने वाले तो सुना सब तो अहम उस्ताद को ने जिला तो ये पाक कराने में सब तो अहम किरदार अदा किया। जी अलहमदुल्ला उस्ताद असान उस्तादा ने दुआ ने वसीले ना इतने तक पहुँचे। हाफिज़ वंसल सुल्तानी साहब बंगाली शरीफ ने उस्ताद अलहमदुल्ला उन्होंने बड़ी मेहनत की और नात ना से कामयाबी और मुकम्मल कोई अपना कम करने पे जी अलहमदुल्ला साहब सारे सब अपने इलाके जी दिते हो भी जी सारे अपने इलाके ने तकरीबन असाने 4 खालसा ने इलाके ने तकरीबन 20 लड़के ऐसे जिन्हें अच्छा हिफ्ज़ किया वो अलहमदुल्ला कामयाब है सारे। अब तुसाने सब तो ज्यादा नातवान कड़े हुए मैं पहले भी जिक्र किया चकवाल ने पिछले रिसेंटली फोत हुए खालिद हसैन खालिद साहब, मैं जी बहुत ज़्यादा उन्होंने सुनना भी साहब पसंद भी करना है उन्होंने की और उन्होंने कलाम अक्सर औकात में पढ़ना भी है खालिद हसैन खालिद साहब। माशाल्लाह। आप तुसा नाथवाने के पैगाम दसो नाथखाना की यही पैगाम है कि चो साहब एक इबादत ही जी इसकी अगर इबादत समझी किया जाए इसकी सरकार वसलम ने अपने दिल नाल और मुखलस हुई तो सरकार वसलम ने बारगाह अगर हाजरी पेश की जाए तो उन्होंने निगाह भी होनी और असान ईमान आ सुनने भी है और नवाजने भी है। अजकल नौजवान इतना पैगाम दसो नौजवाना की यही पैगाम देने हैं कि रमज़ान भी आ इश्के रसूल ने शम्मा अपने दिलों बालसो तो इंशाल्लाह जिंदगी भी कामयाब हो सो आखरत के मैदान भी कामयाब हो सो लोग भी इज्जत कर सन और अलहमदुल्ला तो सुसाने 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 सुसाने।
रमजान बारे कोई शुरुआत इस बारे में तो आम लोगों क्या पैगाम दसो। जो साहब रमज़ान ने वाले नाल ये लोगों की पैगाम दसा कि रोज़े रखो, बिलखसूस रमज़ान ना रोज़े ना मकसद ये है कि बर्दाश्त करना। तो अगर असा ने अंदर बर्दाश्त पैदा छो पेश अच्छो तो लोगों की अच्छा जड़ा तरीके नाल होगी। आप सब जिले जिस ठीक मस्जिद है तो इस टाइम तरावी मार्ग पर आ रहे हो जी उत्थे तुसा कितने अरसे तू जी पढ़ने हो पहले तो पढ़ाई हुई है इधर पर पढ़ने जो पहले हुई पहले भी इस तरह सानू जामा मस्जिद जड़ी इतना तकरीबन 4-5 साल तो इतने इतना आया। इस तो पहले भी 2-1 साल जड़ा है वो इस इलाका है सा उत ग्रां आ उत भी अलहमदुल्ला तारा भी पढ़ाई आप साहब कोई अरफाना कलाम सुनाओ जी। साहब। बिस्मिल्लाह अगर असं जिक्र भी किया था चुके बेदम शाह वारसी साहब ने एक कलाम जी मिकी जाती तौर पर बड़ा पसंद आ जी और समात फरमाओ। बेखुद किए देते हैं अंदाज ही जाबाना, आदिल मैं तुझे रख लूं, आदिल मैं तुझे रख लूं, ऐ जल वाए जाना ना, आदिल मैं तुझे रख लूं। और शेर समाज फरमाओ के पीने को तो पी लूंगा पर शर्त जरा सी है, रिका सा की हो बगदाद का मैं खाना, आदिल मैं तुझे रख लूं, ऐ जलवाए जाना ना, बेखुद किए देते हैं। और शेर समाज फरमाओ कि मैं होश हवा सपने इस बात पे खो बैठा, मैं होश हवा सपने इस बात पे खो बैठा, हंस कर जो कहा तूने आया मेरा दीवाना, आदिल मैं तुझे रख लूं, ऐ जल वाए जाना ना, बेखुद किए देते हैं। माशाल्लाह आप सबको पंजाबी कलाम याद आ जी। कोई नात या कोई कोई कलाम की बिस्मिल्लाह। हाँ दीवाने जो भी मंग देने शहे ने जिस वेले करम कर दे ने जिस वेले ते नसला तार देने दे दीवाने जो भी मंग देने शहे अबरार देने दे दीवाने जो भी मंग देने शहे अबरार देने दे कसम रब दी नबी देना तू बिक जान देने दीवाने, कसम रब दी नबी देना तू बिक जान देने दीवाने, ए कुछ भी को ले नहीं रख दे, ए कुछ भी को ले नहीं रख दे, ए सब कुछ वार देने दे दीवाने जो भी मंग देने शहे अबरार देने दे। माशाल्लाह सुभानअल्लाह नाज़रीन सारे वजूद से चोए खासे ना तलब रखने ले आफोज बड़े अच्छे नातवान रबी हसन साहब माशाल्लाह इन्हें बड़े अच्छे तरीके अपना तारुफ कराया अपने इन्हें दसिया पैसों कुतुब औलाद सीखी इन्होंने वालद साहब माशाल्लाह नातवान जी नाज़रीन असा इस तरह ने अपने इलाके जड़े हीरे छुपे बैठे हुए इंशाल्लाह थोड़े मुलाकात उन्होंने कराने रहसा और असं कोशिश करसा कि रबी हसन साहब माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके ने कलाम सुनाया और असं कोशिश करसा कि रमज़ान मुबारक इन्हें कम अज़ कम मजीद दो बारे अपने कलाम इंशाल्लाह।